हेलो फ्रेंड्स, बाओ ऑटो कार डायग्नोज में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, ये गाड़ी है i20 डीजल 2009 मॉडल। इस गाड़ी में क्या हो रहा है कि गाड़ी जो है इसके इंजन में साउंड है, मतलब जैसे कि कनेक्टिंग पकड़ कर जाती है या फिर केम पकड़ कर जाती है। ठीक है, इस प्रकार का जो है कि इस गाड़ी के अंदर साउंड आ रहा है इंजन में। तो आज जो है कि हम इस इंजन के साउंड के टॉपिक पे जो है कि काम करने वाले हैं। इस गाड़ी में जो है कि हम इंजन में काम करने वाले हैं कि किस चीज़ का साउंड है, किस प्रकार का जो कि साउंड आ रही है। आप लोग भी देखिए, आप लोगों को भी बहुत जो है कि सहायता मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। ठीक है, तो इस प्रकार का अगर साउंड आता है तो आपको क्या करना चाहिए और कैसे चेक करना चाहिए, मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। ठीक है, तो एक बार मैं आपको इस गाड़ी का जो है कि साउंड सुना देता हूँ कि कैसा साउंड आ रहा है इस गाड़ी में। इसका इंजन ऐसा लग रहा है जैसे कि सीज हो या फिर कनेक्टिंग पकड़ कर गई हो या फिर केम की आवाज़ है। ठीक है, तो आप लोगों को मैं एक बार सुना देता हूँ। एक चीज़ और दोस्तों, गाड़ी के अंदर जो है कि लेट स्टार्टिंग भी है। गाड़ी जो है कि हमारी लेट स्टार्ट हो रही है। चलो करो स्टार्ट। ठीक है, ये कुछ इस प्रकार का साउंड आ रहा है इसमें, और ऑयल जैसे ऊपर चढ़ जाता है तो साउंड जो है कि कम हो जाता है। ये आप देख रहे हैं, जैसे सुन रहे हैं आप, ये साउंड अभी जब ये गाड़ी हमने स्टार्ट करी थी जब साउंड थोड़ा तेज़ था, और अब ऑयल चढ़ने के बाद गाड़ी प्रॉपर स्टार्ट होने के बाद साउंड थोड़ा सा कम हो गया। लेकिन गाड़ी के अंदर जो है साउंड अभी भी है। ये नॉकिंग टाइप जो साउंड आ रही है हमारा, टक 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 टक, इस टॉपिक पे जो है कि हम काम करने वाले हैं। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक। गाड़ी में से जो है इंजन को हमने बाहर निकाल लिया है, और इसके 2 इंजेक्टर तो निकल चुके हैं, लेकिन 2 इंजेक्टर जो है निकल नहीं रहे हैं, 1 नंबर और हमारा 4 नंबर। ठीक है, तो हम जो है इनको कूलर से निकालेंगे अभी। ले पकड़, देख सकते हैं आप, ये इंजेक्टर के सोलनॉइड को जो है कि ऊपर से हमने खोल दिया है, और अब इसको लगाएंगे यहाँ पे। ठीक है, हटा। ये वाइसर वगैरह भी आ रहा है सब। ठीक है, अब 2 ही तरफ से लॉक हो गया। ठीक है, अब लगेगा इसमें कूलर। लगाओ आराम से, सीधा सीधा सीधा। लग गया। लगेगा। ठीक है, ये इंजेक्टर कूलर को जो है ठोकना चालू कर दिया हमने, और ये इंजेक्टर आ गया। बहुत ज़्यादा टाइम बता ना। ठीक है, इसी तरीके से हम जो है हमारे 1 नंबर इंजेक्टर को भी बाहर निकालेंगे। ठीक है, ये भी बहुत ज़्यादा टाइट है, इसमें भी कूलर लगा के और फिर बाहर निकालेंगे। ठीक है, ये लगता है हमारे 1 नंबर इंजेक्टर में।
अरे इसे ठोक ले यार, समझ में आ रही है? समझ नहीं आ रही, कपड़ा आ गया बीच में कपड़ा। तो दोस्तों 2 इंजेक्टर जो है हमारे बाहर आ चुके हैं, एक ये वाला भी आ गया है, 4 नंबर भी और 1 नंबर भी आ गया है। इंजेक्टर जो है बाहर निकल गए। अब हम जो है कि इसके आगे की ओपनिंग चालू करेंगे, ओवरऑलिंग। ठीक है, देखते हैं क्या निकलता है इसमें। तो फाइनली दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, इंजन को जो है कि हम पूरी तरीके से बिखेर चुके हैं और 4 नंबर सिलेंडर जो है कि इसका सीज निकला है। 1 2 3 सिलेंडर जो है हमारे बिल्कुल फ्रेश है। ठीक है, और हेड की कंडीशन भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। 4 नंबर सिलेंडर वाले जो वाल है हमारे, वो बिल्कुल कट चुके हैं, अंदर की तरफ बैठ चुके हैं। ठीक है, और इसमें जो है कि वाल ऑयल सील, वाल गाइड और हेड फेस, हेड में जो है हमारा फुल काम होगा। ठीक है, और एक चीज़ और दोस्तों, कनेक्टिंग की तरफ से आप देखेंगे तो कनेक्टिंग पीस बिल्कुल ठीक है। 4 नंबर सिलेंडर जो है उस पर वो सीज हुआ है, देख सकते हैं। 4 नंबर सिलेंडर जो है कि पूरी तरीके से घिसा हुआ है। ठीक है, ऐसे कैसे ही निशान जो है कि हमारे स्लू पर भी है 4 नंबर सिलेंडर में। बाकी के आप देखेंगे पिस्टन जो है कि हमारे एकदम फ्रेश है। ठीक है, इन पर कोई सीजिंग पॉइंट नहीं है, देख सकते हैं आप। और अब मैं आपको 4 नंबर स्लू भी दिखा देता हूँ। 4 नंबर सिलेंडर हमारा, ये आप देख सकते हैं, इस पर लाइनिंग आ गई, इसलिए हम इसमें जो है कि स्लू बोर करवाना पड़ेगा। मतलब इसमें टोटल देखा जाए तो लेथ का काम है दोस्तों, हेड में भी और ब्लॉक में भी। ठीक है, तो दोस्तों देख रहे हैं आप, लेथ से हमारा हेड जो है कि कंप्लीट होकर के आ चुका है। इसमें वाल ऑयल सील, वाल गाइड और हेड फेस कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, देख रहे हैं आप, वाल जो है इसमें टोटल नए हैं। 4 नंबर में आपने देखा पिछली बार कैसे वाल जो है कि अंदर की तरफ बैठ गए थे, मतलब कि वो कट चुके थे। ठीक, हेड हमारा एकदम कंप्लीट होके आ चुका है लेथ से। अब जो है कि हम इसको फिटिंग करेंगे, आगे की जो हमारी फिटिंग है वो चालू करेंगे। और मैं आपको ब्लॉक की कंडीशन बताता हूँ। ब्लॉक देख सकते हैं आप, इसमें 3 ही सिलेंडर जो है हमारे, 3 ही पिस्टन, 1 2 3 वो पुराने हैं। 4 नंबर पिस्टन जो है वो हमने दूसरा डाला है। मतलब इसमें 4 ही स्लू नए हैं, रिंग नई है, कनेक्टिंग बिगिंग और हमारे मेन बिगिंग नए हैं, थर्ड स्लाइसर वगैरह मतलब सब नए। एक बस इसमें पुराना है तो दोस्तों 3 ही पिस्टन, बाकी टोटल चीज़ें नई। ठीक है, ये पिस्टन देख रहा 3 ही ये पुराने हैं ओनली, और एक पिस्टन जो है हमारा 4 नंबर वो चेंज हुआ है, ये देख सकते हैं आप। और 4 नंबर की जो कनेक्टिंग रॉड है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वो बेंड हो गई थी। ये 4 नंबर पिस्टन की जो हमारे 4 नंबर सिलेंडर की कनेक्टिंग रॉड है, ये बेंड हो चुकी थी, इसको भी जो है कि हमने चेंज किया है। ठीक है, तो अब जो है कि हम इसके आगे की फिटिंग चालू करेंगे। अब रखेंगे हम इस पर गैस्केट रखने के बाद अब इस पर जो है कि हम हेड को बिठाएंगे। ये रखा गया हमारा हेड। ठीक है, हमारी गाड़ी में जो आवाज़ आ रही थी, नॉकिंग टाइप जो आवाज़ थी हमारे इंजन में, जो साउंड आ रहा था, वो 4 नंबर सिलेंडर सीज होने की वजह से ही आ रहा था। ठीक है, जिसका काम हमने करवा दिया है दोस्तों। और अब जो है कि हम इसके आगे की फिटिंग चालू करेंगे और फिर आपको जो है कि हम इसको स्टार्ट करके और फिर इसका साउंड सुनाएंगे। ठीक है, पहले ठीक है दोस्तों, अब मिलाएंगे हम इसकी टाइमिंग। तो आप ये देख रहे हैं टाइमिंग डॉट, मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारा हाई प्रेशर पंप का डॉट है जो कि सेरो से मैच होगा, और एक केम के 2 डॉट जो कि ऊपर की साइड रहेंगे।
ठीक है। और ये बिठा दी हमने चेन, देख रहे हैं, ये इसकी टाइमिंग है। चेन के ऊपर जो आप एकदम डार्क निशान देख रहे हैं, चेन के दांते पे एक डार्क निशान है, वो हमारे जो गेयर के ऊपर डॉट है उनसे मैच होकर के लगेंगे। तो ये दोस्तों ये थी इसकी टाइमिंग। इंजन को जो है कि हमने गाड़ी में चढ़ा दिया है और अब हम जो है कि इसके फ़िल्टर चेंज करेंगे। जैसे कि ऑयल फ़िल्टर है, ठीक है, और ये डीजल फ़िल्टर हो गया दोस्तों, और एयर फ़िल्टर भी चेंज करेंगे। हमने इसके इंजेक्टर की जो है कि सर्विस भी करवाई है, इसलिए हम इसके डीजल फ़िल्टर को भी चेंज करेंगे। ये इसका पुराना डीजल फ़िल्टर है, ठीक है। आप भी जब इंजन का काम करो दोस्तों तो फ़िल्टर तो चेंज कर ही देना चाहिए। तो दोस्तों गाड़ी जो है कि फ़ाइनल हमारी कंप्लीट हो चुकी, ठीक है। और अब जो है कि मैं आपको इसको स्टार्ट करके दिखाऊंगा, देख सकते हैं आप। और गाड़ी की ट्रायल भी मैंने ले ली है और ट्रायल लेकर के ही अब मैं आया हूँ दोस्तों। और अब मैं आपको इसका साउंड सुनाऊंगा कि इसका साउंड ठीक हुआ है कि नहीं। वही वो साउंड ले, देखिए मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। पहले के साउंड में और अभी के साउंड में बहुत अंतर है दोस्तों। क्योंकि पहले तो हमारे इंजन जो है कि सीज था और अब हमने इसको बनाया है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को जो है कि ऑल पे सेट कर दें ताकि हम नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।